Good afternoon to all of you. Stay tuned with me. You are listening to 15 FM. And we are Awaz Group of Radios. Welcome back after the commercial break. Main hoon Maha, Malik, aap sun rahe hain afternoon special only on Radio Awaz. आज हम आपसे पूछ रहे हैं कि जब आप उदास होते हैं तो अपना मूड कैसे फ्रेश करते हैं, कैसे करते हैं ठीक. 4471 पर आप मुझे SMS करके बता सकते हैं या फिर आप मुझे कॉल करेंगे 0533-728-505 पर. जिन्होंने अभी अभी हमें ज्वाइन किया है, गुड आफ्टरनून टू ऑल ऑफ यू. जी आप मुझे बताएंगे कि जब आप उदास होते हैं तो अपना मूड ठीक करने के लिए क्या करते हैं. 4471 पर आप मुझे SMS कर सकते हैं और कमेंट्स के जरिए जी आप शो का हिस्सा बनेंगे. facebook.com/radioawaz हमारा फेसबुक पेज हो जाएंगे, जाके लाइक करेंगे, रिसेंट पोस्ट पे कमेंट करेंगे. अनस चीमा है जी हमारे साथ. कहाँ से हैं ये तो नहीं, खैर उन्होंने मैंशन किया. वालेकुम अस्सलाम, मैं ठीक हूँ, आई होप आप भी ठीक हैं अनस. और कहते हैं कि अकेला हो जाता हूँ जब उदास होता हूँ मैं. पर आप ये तो होते ही होंगे, पर आप आखिर क्या करते हैं, अपना मूड कैसे ठीक करते हैं? क्योंकि उदास जब होता है बंदा, क्योंकि एक्टिविटीज होती हैं आपके पास. कुछ लोग प्रेफर करते हैं कि कोई गाने सुन लें, कुछ करते हैं पोइट्री पढ़ लें, कोई किताब पढ़ने लग जाते हैं, कोई ऐसा फ्रेंड आपका होता है जिसके साथ आप बात करने लग जाते हैं, थोड़ा सा आपका मूड जो है वो फ्रेश हो जाता है. तो ये आप क्या करते हैं, क्या चीज ऐसी करते हैं, कौन सी आपकी ऐसी एक्टिविटी है जिससे आप अपना मूड फ्रेश कर लेते हैं? हमें कॉल करके भी आप बताएंगे जी. 0533-728-505 हमारे स्टूडियो का नंबर है, आप हमें कॉल कर सकते हैं. 4 बजे तक आपका मेरा साथ इस तरह बना रहने वाला है.
اچھا جی بڑی خبر آ گئی ہے جی سامنے صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر عذرا فضل جو ہے وہ یہ کہتی ہیں کہ حکومت کو 15 جنوری تک ویکسین کے بارے میں کہہ رہی ہیں کہ ویکسین جو ہے حکومت سندھ کے حوالے کرنے کا منصوبہ بنایا گیا تھا پر اس میں تاخیر آ سکتی ہے, یعنی کہ اب جو ویکسین پرووائڈ کرنی ہے اس میں تھوڑا سا ڈیلے آ جائے گا, ویکسین کی فراہمی میں کچھ تاخیر کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. ورنہ 15 جنوری تک یہ تھا کہ ان کو جو ہے وہ سبمٹ کرانی تھی ویکسین اور فائنلائز کر کے ڈیلیور کرنی تھی, پر اس طرح سے اب نہیں ہو رہا, 15 جنوری تک تو نہیں ہوگا, اب یہ ڈیلے جو ہے اس کو فیس کرنا پڑے گا, ڈیلے ہو جائے گی. اسی لیے کرونا کی جب ہم بات کرتے ہیں تو آپ نے یہی کوشش کرنی ہے کہ اپنا بہت سارا خیال رکھنا ہے, اور جس طرح سے موسم میں پانی کہیں کہیں کھڑا ہے, جب گجرات میں کل ہوئی ہے بارش, بلکہ گرد و نواح میں بھی بہت بارش ہوئی ہے, بہت ایریاز جو ہیں وہ بارش نے کل کور کیے ہیں, پھر کئی کئی جگہوں پر ابھی بھی پانی کھڑا ہے, اور خدا جانتا ہے کہ کتنے کتنے دن جو ہے وہ پانی کھڑا رہے گا, اور کھڑے پانی سے پھر بیماریاں بھی پھیلتی ہیں, اور جو بیماریاں لگتی ہیں تو ان کو اوائڈ کرنے کے لیے آپ نے یہی کوشش کرنی ہے کہ باہر سے کھانا پینا آپ نے اوائڈ کرنا ہے, گھر کا کھائیں صاف ستھرا, اور ہاتھ ضرور آپ نے واش کرنے ہیں, کلین رکھنے ہیں, سینیٹائزر یوز کرنا ہے, اور ماسک بالکل بھی بھولنا نہیں ہے, ماسک جو ہے وہ آپ نے پٹ آن کرنا ہے, چاہے آپ کار میں جا رہے ہوں, چاہے آپ بائک پہ جا رہے ہوں, رکشے سے جا رہے ہوں, جیسے مرضی آپ جا رہے ہوں, آپ نے ماسک جو ہے وہ اپنے ساتھ ضرور رکھنا ہے اور اسے ویئر کر کے رکھنا ہے, بھولنا نہیں ہے. کہتے ہیں اب تو جیسے ہوتا تھا نا گھر سے نکلتے ہوئے چابی چیک کی, جو ہے وہ والٹ چیک کیا, موبائل چیک کیا, اس طرح کی چیزیں چیک کرتے تھے, تو اس میں ایک لسٹ میں اضافہ یہ ہو گیا ہے کہ اب ماسک بھی چیک کر کے آپ نکلتے ہیں گھر سے. اور میری موم تو اکثر کہتی ہیں یہ لے لیا وہ لے لیا فلاں چیز لے لی, اس میں ایک ماسک بھی ہوتا ہے, مطلب پانی کی بوٹل لے لی, یا پھر گلاسز اپنے لگانے تھے وہ لے لیے, یا پھر یہ چیز وہ چیز, والٹ لے لی, چابی لے لی, تو وہ پھر یہ ساری چیزیں کرنے کے ساتھ ساتھ آپ کو اب یہ بھی کہتے ہیں کہ ماسک لے لیا یا نہیں, ماسک لگا کے جائیں. اور پاکستان میں کرونا وائرس کی جو ہیں 91% مریض جو ہیں وہ صحت یاب ہو رہے ہیں, اور کیسز جو ہیں وہ 33,000 ہیں, 33,740 رہ گئے ہیں, تو یہ بڑا اچھا ہے کہ جو ہے نا ریکوری ریٹ وہ بہت اچھا. وی ہیو اے کال, شامل کر لیتے ہیں جو کون ہے کہاں سے. ہیلو جی, السلام علیکم. السلام علیکم پاکستان. وعلیکم السلام جی, پاکستان کی جانب سے کون کہاں سے. جی محمد انصر گجرات سے بات کر رہا ہوں. محمد انصر ہیں جی, گجرات سے, کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں جی اللہ کا شکر, ٹھیک ٹھاک. آپ ٹھیک ہیں؟ ہاں جی اللہ کا شکر بالکل ٹھیک ٹھاک. کیا کہیں گے جی, اب اداس ہو جائیں جب کبھی, اور پھر تو خیر آپ کی اداسی اور تو کوئی بندہ دور نہیں کر سکتا, تو آپ اپنی اداسی دور کرنے کے لیے کیا کرتے ہیں؟ اگر تو آپ کا شو مل جائے نا سننے کو. اچھا چلے یہ بھی ٹھیک ہو گیا. آپ کی آواز بڑی کم آ رہی ہے. اب آ رہی ہے ٹھیک؟ جی جی. ہاں یہ بس اس طرح سے ہے نا, کبھی کبھی ہو جاتا ہے. اس طرح تو ہوتا ہے, بالکل ایسا ہی ہے. تو کیا کہیں گے کہ شو کے علاوہ بتا دیں اب کہ روٹین میں پھر کیا کرتے ہیں جس سے اداسی آپ کی کم ہو جائے. بس کچھ نہیں, بس اچھا گزارا کر لیتے کہ چلو بس ٹھیک ہے, چپ کر کے بیٹھے رہو, خود ہی اداسی ختم ہو جائے گی. بالکل ایسا ہی ہوتا ہے, بس تو کیا کہتے ہیں آج کے ہمارا جو ہے نا وہ ریڈیو ہی سارا ہے, کبھی ادھر لگا لیا کبھی ادھر لگا لیا. اچھا اس طرح ٹائم گزر جاتا ہے. بس چلیں یہ بھی اچھا ہے, ٹائم واقعی ہی بریک کا بھی ہو گیا. تو بہت شکریہ محمد انصر, آپ نے کال کی ہے اور شو سنتے رہیے. آپ کا گانا بس وہ ڈھونڈنا بھی مشکل ہو جاتی ہے نا کبھی کبھی, ایسی عجوبی سی فرمائش. اچھا چلیں میں کوشش کروں گی, وعدہ نہیں کرتی پر کوشش کروں گی. ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ جی. وعلیکم السلام جی, بہت شکریہ, اللہ حافظ. اور رہے جی محمد انصر ہیں ہمارے ساتھ ساتھ ہی ہیں, اور کال پہ بھی محمد انصر تھے. چھوٹی سی کمرشل بریک ہے, ہو گیا واپس آتے ہیں, جانا نہیں ہے آپ نے کہیں. It's time for گرل کو ہی کر سجنا, نچنا میں نال تو ملا کے نچنا,
और जी हम आ गए वापस, 3:04 हुए, चाहते हैं 4 बजे तक आपका मेरा साथ इसी तरह बना रहने वाला है और आप इसी तरह मेरा साथ निभाते रहेंगे, बताते रहेंगे कि जब आप उदास होते हैं तो आप अपनी उदासी खत्म करने के लिए क्या करते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। असरार अहमद मुगल सलाम दिराबाद। असरार कैसे हैं आप? ठीक हैं अल्लाह का शुक्र है, ठीक है। हाँ जी अल्लाह का शुक्र, बिल्कुल ठीक ठाक। क्या कहेंगे जी, उदास होते हैं तो क्या करते हैं? बस याद कर लेते हैं, फिर और क्या करना होता है। उदास तो बंदा तब ही होता है कि जब याद आए। हाँ। वो फिर सब्र ही करना होता है। अच्छा, सब्र करते हैं और याद करते हैं, बस यही करते हैं। हाँ, कोशिश करता हूँ कि रास्ता हो जाए जिसकी वजह से उदासी है, ना हो तो फिर ये रेडियो सुन लिया कुछ इधर उधर बस। अच्छा अच्छा अच्छा, ये एक्टिविटी दोस्तों से कपड़े वगैरह लगा ली। हाँ, दोस्तों से, वाकई दोस्तों से बात करके ना काफी उदासी कम हो जाती है और सुकून भी हो जाता है दिमाग को, दिल दिमाग को सुकून हो जाता है। बात ये होती है ना कि जो किसी को उदास कर जाता है वो उदासी तो वही बंदा दूर कर सकता है अगर वो ही मिले तो। हाँ, ये भी बात है ना, करे हाँ, दो तरीके होते हैं। बिल्कुल ऐसा ही है, बाकी फिर इंसान कर सकता है और तो वो क्या कहते हैं, लड़ाई तो ना किसी से की जाती है। हाँ, ये बात भी है, लड़ाई तो वाकई किसी से नहीं की जा सकती और बस सब्र ही किया जा सकता है। बहुत शुक्रिया जी असरार, आपने कॉल की, शो सुने, एंजॉय करें और सब्र करें। ठीक है जी, थैंक यू सो मच सबको, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कोई सा भी इंग्लिश सॉन्ग लगा दे। इंग्लिश सॉन्ग लगा दे, अच्छा सा अरबी या इंग्लिश। चलें जी, लगा देते हैं, बिल्कुल लगा देते हैं। बहुत शुक्रिया जी, वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया जी, असरार अहमद मुगला जी वजीराबाद से हमें सुन रहे हैं। आप भी बताएंगे कौन किन कहां कहां से कैसे कैसे मुझे सुन रहा है और ये भी बताएंगे साथ में कि अगर आप उदास होते हैं, उदास कर रही हूँ उदास भरी। या फिर वही बात आ गई, उदास भरी ने कहना आज बस उदास ही हो रहा है। तो अगर आप उदास होते हैं तो फिर आप क्या करते हैं, कैसे अपनी उदासी दूर करते हैं? उदास हो ही जाता है बंदा, फिर कभी कभी ये भी होता है कि जब उदास होते तो ये समझ नहीं आता कि उदास क्यों हुए हुए हैं, रीज़न ही नहीं समझ आती। और कभी ये भी होता है कि वही वाली बात कि सब्र ही करना पड़ जाता है क्योंकि आपको ये तो पता नहीं चल रहा कि उदासी क्यों है और मूड ऑफ क्यों है। पर चलें, फिलहाल आप डेस्पसीटो डेस्पिटी से पटीसो सुन ले। देखो, मैं भी बस उदासी में खो गई थी। My sunrise on the darkest day got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly. You fit me, telling me love how you put it on. Got the only key, know how to turn it on. The way you never lie, my ear, the only words I wanna hear. Baby, take it slow so we can last long. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Oh yeah. Ya me está gustando más de lo normal. Todo mi sentido va pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Duermo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito.
pasito a pasito, suave, suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Y es que esa belleza es un rompecabezas, pero pa' montarlo aquí tengo la pieza, oye. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. This is how we do it down in Puerto Rico. I just wanna hear you screaming, ay bendito. I can go forever cuando esté contigo. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Que enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. I hope you guys are having a very good time. Or Justin Bieber ki awaz mein jinhe pasand hai to theek hai, nahi pasand to unhe bhi ye song to kam se kam acha laga hoga. We have a call, shamil kar lete hain. Hello. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam ji. Kaan kahan se? Doctor sahab hain bethe ho? Okay, well it must be a wrong number. ये भी अक्सर हो जाता है. Alright जी, डॉक्टर डॉक्टर के लिए कॉल. भाई मैं ही बन जाती हूँ डॉक्टर, क्या ख्याल है, मैं ही बन जाती हूँ. वैसे डॉक्टर बनने का जो एक प्रोफेशन है, ये मतलब हर बंदे की बस का भी नहीं है ना. अक्सर ये होता है कि इंसान जो है वो ये कर रहा होता है, क्या नाम है, कोशिश कर रहा होता है कि कोई ना कोई प्रोफेशन की तरफ जाए, अपनी लाइफ को किसी डायरेक्शन में लेके जाए. फिर जब हम छोटे होते हैं तो हमें अक्सर ये बताया जाता है कि आप जो है ना डॉक्टर बने, वहां आप हेल्प करें लोगों को, आप लोग मतलब ये एक प्रोफेशन ऐसा है जिसको इज्जत भी मिलती है और पैसा तो खैर वाकई इसमें बहुत है. तो अगर कहते तो मैं डॉक्टर बन जाती हूँ, मैं डॉक्टर बनना भी चाहूंगी. मैं हमेशा से चाहती थी कि मैं डॉक्टर बनूं. फिर मेरा ये होता था कि जब मैं डॉक्टर बनूंगी ना तो मैं फ्री में इलाज करूंगी सब गरीबों का, फ्री में इलाज करूंगी, उन बेचारों को कोई टेंशन नहीं होगी, फ्री में मेडिसिन होंगी, फ्री में उनका चेकअप होगा, उनको कोई मसले नहीं होंगे, सारे मसले हल हो जाएंगे. पर जिस तरह से वक्त गुजरता गया और अब देख लें कि मतलब डॉक्टर्स भी कुछ नहीं कर पा रहे हैं जो बीमारी फैली हुई है पूरी दुनिया में.
खुदाई मेरी जिंद साड़ दी दिल मेरा देंदा है दुहाई प्यार दी ओ पल दी जुदाई मेरी जिंद साड़ दी दिल मेरा देंदा है दुहाई प्यार दी कहंदियां निगाहां मैथों दूर ना खलो जन सजना It's time for a radio with a difference. Welcome back after the commercial break. 3:23 मिनट हुए चाहते हैं और 4 बजे तक आपको मेरा साथ इसी तरह बना रहने वाला है और I have a call जल्दी से शामिल कर लेते कौन है कहाँ से हेलो अस्सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम जी अपना रेडियो बंद कर दें अब ठीक है अभी भी आ रही है हल्की फुल्की गूंज चले ठीक है जी कैसे हैं कौन है कहाँ से हैं अच्छा अच्छा क्यों यहाँ से नहीं सुनाई दे रही अच्छा अच्छा चले ठीक है तो कौन है कहाँ से हैं इंट्रो करवा दें जैगा मैं जी गुंजा से ठीक है अल्लाह का शुक्र बिल्कुल ठीक ठाक क्या कहेंगे जी उदास होते हैं तो क्या करते हैं उदास होने के लिए होते हैं तो दिल जो है ना एफएम सुनता हूँ या म्यूजिक अच्छा एफएम सुनते हैं म्यूजिक सुनते हैं ठीक है ये आपने रखा हुआ है कि इस तरह से वैसे आप टीचर है ना हाँ जी लेकिन मैं मेरी 100% कोशिश यही होती है कि मेरे एक्सप्रेशन से फेस एक्सप्रेशन से स्पेशली हाँ मेरा भी पॉइंट यही था कि वो फिर पता चल जाता स्टूडेंट्स को ना स्टूडेंट्स अक्सर कह रहे थे टीचर आपका मूड खराब है वो कह रहे होते हैं कि खराब है आपका मूड टीचर के मुंह पे बोले या ना बोले आपस में जरूर डिस्कस कर रहे थे सर जी को या टीचर जी को कोई मसला है उदास लग रहे हैं ये इस तरह से होता है हम बड़ा पूछा करते थे टीचर आप ठीक है ना आपका मूड खराब तो नहीं है उदास लग रही है आपस में कम अज कम हाँ आपस में जो है ना वो फिर ये बात करते टीचर आज लग रहा है टीचर की ना मूड खराब है ये कभी कभी तो हम कहा करते थे ये घर से लड़के आए हैं बच्चे भी एक दूसरे कहते हैं तुम पूछो ना वो दूसरा कहते हैं तुम पूछो हाँ हाँ फिर एक दूसरे बिल्कुल बिल्कुल सही कह रहे हैं ऐसा ही होता है हम इवन ये किया करते थे पर बहुत शुक्रिया जगह मैं अपने कॉल की गुंजा से आप सुन रहे हैं ओके जी बहुत शुक्रिया वालेकुम अस्सलाम एंड अल्लाह हाफिज टू यू पर आप हमारा साथ देंगे जी 4 बजे तक वी हैव अनदर कॉल शामिल कर लेते हैं कौन है कहाँ से हेलो वालेकुम अस्सलाम जी कौन कहाँ से नाम तो सुना होगा मुझे प्यार और गुस्से से अनिला जट कहते हैं फ्रॉम गिरवानों का कस्बा कुतला अरबली खान कैसी हैं अनिला जट और हमेशा की तरह बहुत प्यारी मासूम सी क्यूट सी बुले बाले सी थोड़े शादी सी भी हूँ महा जी अब कैसी हो कैसे मिजाज है कैसे हाल अखबार है कैसी गुजर रही है जिंदगी इतने तक तो गुजर भी जानी थी इतने तक हो जाना था यार इतने तक तो जो उदास अगर इवन कोई बंदा उदास हो ना तो ये सारी बातें सुनने होते तो उदासी पुरानी हो जाएगी उसकी उसने कहना ठीक बेहतरीन चले जी बहुत शुक्रिया नीला आपने कॉल की तो बताएं कि जल्दी से कि उदास होती तो क्या करती हैं जब मैं उदास होती हूँ तो मैं तो जो मजाकिया मजामीन होते हैं पढ़ती जैसे पतरस बहारी मुश्ताक अहमद यूसुफी हो गए और शेर व शायरी में पढ़ती हूँ अच्छा, तो लोग कहते हैं कि जो शेर व शायरी बंदा पढ़ता है तो वो उदास हो जाता है अच्छा, तो मैं तो नहीं होती हाँ। और या फिर ये होगा कि मैं उदास हूँ ना तो मैं हमारी सीढ़ी है उनसे जो बाहर का जो जमीने वगैरह है वो अच्छी खासी नजर आती है ग्रीनरी ग्रीनरी नजर आती है तो मैं ऐसा करती हूँ कॉफी का कप लेती हूँ और सीढ़ियों पर बैठ के ना तो फिर वो मतलब लेती है तो खुद बहुत ही गायब हो जाती है खुद बहुत अरे ये तो बड़ा जबरदस्त आपने आइडिया दे दिया जी जो कोई उदास हो कॉफी का कप चाय का कप लेके सीढ़ियों में बैठ जाए और दूसरी बात यह कि अगर आप छत पे चहलकदमी करें कॉफी का हाथ हो तो कॉफी का हाथ कह रही हूँ
कॉफी में हाथ ना दे, तो हाथ में हो तो फिर बंदा कभी कॉफी का घूंट ले रहा होता है, कभी आसपास दे रहा होता है, देख रहा होता है, तो फिर मजा आ रहा होता है. और मेरी तो, मैं ऐसे करती हूँ तो मेरी तो खुद ब खुद ये उदासी दूर हो जाती है. और जबरदस्त ये कि कभी कभी ऐसा भी माहौल होता है कि जो उदासी बंदे पे छाई हो ना, वो खुद ब खुद ही गायब हो जाए, दो तीन घंटे रहेगी फिर खुद ब खुद चली जाएगी. या अगर आप किसी अच्छे बंदे के साथ कोई कंपनी करने तब भी चली जाती है. मैं कभी कभी उदास हूँ तो खदीजा से बात कर लेती हूँ, तो मेरी जो उदासी है वो गुम हो जाती है, क्योंकि ये मुझे सॉन्ग सुनाते रहते. अच्छा, और जब ये सॉन्ग सुनाती है तो फिर जो उदासी होती है वो दूर भाग जाती है, दूर भाग जाती है. तो उदासी से याद आया, खदीजा तो बिल्कुल उदास नहीं हुई भी ना, वो तो बिल्कुल गायब. वो बिल्कुल सही है. उसने कुछ देर पहले मुझे कॉल की थी और कह रही थी कि तुम मुझे कह रही थी कि माहा का प्रोग्राम है, तो मैं मसरूफ थी तो मसरूफ नहीं कर सकी थी, मैं बंद करके उसी बताऊंगी. चले ठीक है जी अनिला, बहुत शुक्रिया. मैंने प्रोग्राम में पार्टिसिपेट करना था, मैं लेट हो गई थी, उस वक्त लास्ट जो 5 मिनट थे वो चल रहे थे. अच्छा, तो आपने मेरी कॉल यस करके फिर बंद कर दी थी. मैं चलो कल कर लूंगी. कोई बात नहीं, आज यस करा दिया आपको, टेंशन गया. मैं कल कड़ी बना रही थी ना. अच्छा, पता है जब बंदा कड़ी बना रहा हो तो कितना मसरूफ होता है, कभी पकौड़े बना रहा था, कभी कड़ी जो मसाला. हाँ बिल्कुल बिल्कुल, मुझे टाइम नहीं देखा था कि क्या हो गया. चले जी ठीक हो गया. अपने हाल देखे, कॉल लंबी हो रही, बाकी को भी टाइम देना चाहिए ना. अल्लाह हाफिज. थैंक यू सो मच अनिला जी, जो हमारे साथ कोटला अरब अली खान से. ਉਹਨੇ ਜੂਣ ਜੋਗਾ ਛੱਡਿਆ ਨੀ ਪੁੱਤ ਜੱਟ ਦਾ, ਦਿਲੋਂ ਜੂਣ ਜੋਗਾ ਛੱਡਿਆ ਨੀ ਪੁੱਤ ਜੱਟ ਦਾ, ਮਾਇਆ ਨੇ ਜੂਣ ਜੋਗਾ ਛੱਡਿਆ ਨੀ ਪੁੱਤ ਜੱਟ ਦਾ, ਪੁੱਤ ਜੱਟ ਦਾ. It's time for some sponsor messages. Welcome back after the commercial break. मैं हूँ महा मलिक और आप सुन रहे हैं afternoon special with महा मलिक only on Radio Awaz. 3:35 हुए, शायद 4 बजे तक इसी तरह साथ निभाते रहेंगे और मुझे बताएंगे कि जब आप उदास होते हैं तो क्या करते हैं, उदासी अपनी कैसे दूर करते हैं.
चार्जर साथ एक बार हमें SMS कर सकते हैं या कॉल करेंगे 0533-728-505 पर. Vegas, Sahir Ali Bagga ki awaz mein zabardast track. I hope you guys are having a very good time. और जहाँ भी कोरोना ने बहुत सारी रूटीन को चेंज किया, बहुत सारे फंक्शंस को डिले कर दिया, या फिर जहाँ पे शादियाँ हो रही हैं वहाँ पे भी उन्होंने कहा जी आप ओपन एयर मार्कीज वगैरह लगाएं और इस तरह से करें और डे के फंक्शंस रखें, नाइट के फंक्शंस भी ना रखें और बड़ी लिमिट कर दी चीज़ें. इसी तरह फिर वर्ल्ड वाइड भी बहुत सी चीज़ें इफेक्ट हुई, गैदरिंग्स इफेक्ट हुई, अवार्ड शोज जो हैं वो इफेक्ट हुए और इसी तरह कोरोना वायरस के बायस ग्रैमी अवार्ड्स 31 मार्च तक मुलतवी हो गया है. इसने होना था 31 जनवरी को, अब जो है वो अब कहते हैं कि तकरीब 14 मार्च को होगी. अभी ये एक कॉन्फ्लिक्ट है कि 31 मार्च को होगी या 14 को होगी, क्योंकि जैसे जैसे हालात जो हैं वो ख़राब या ठीक दोनों में से जो भी होंगे उस हिसाब से ये फिर ग्रैमी अवार्ड्स का आप लोगों को पता होगा. जैसे यहाँ पर हम लोग जो है वो कौन से होते हैं जो इस तरह के लक्स अवार्ड्स या कोई भी ऐसे चैनल के अवार्ड्स होते हैं, उसी तरह फिर यहाँ वहां अमेरिका में लॉस एंजलिस में ये जो है वो ग्रैमी अवार्ड्स जो है वो होने थे, जो 31 जनवरी को होने वाले थे, वो अब डिले होके 14 मार्च तक चले गए हैं. वो तकरीब अब 14 मार्च तक डिले हो गई है, कहीं पे आ रहा है कि 31 मार्च तक डिले हो गई है. सो वन वेर अनदर इट हैज़ बिन डिलेड. अब वो कहते हैं नई तारीख 21 मार्च होगी, कुछ का ख्याल है कि 31 मार्च होगी. पर जिस तरह से अभी हमें ये नहीं पता था कि स्कूल्स कब खुलेंगे कब नहीं खुलेंगे, पर देख लेना 18 से स्कूल्स खुल रहे हैं. 18 से जो है वो हाई स्कूल्स खुल रहे हैं, मैट्रिक और इंटर वालों के लिए खुल रहे हैं, और फिर ये 25 से जो है वो प्राइमरी के खुल रहे हैं, और ये कम फरवरी से यूनिवर्सिटीज भी ओपन हो जाएंगी. तो ये बस वो बैक टू रूटीन वाली जो है वो सिचुएशन में तो आ रहे हैं. अच्छा जी, हमारे साथ हैं सैयदा खुशबू, नूरे जहां, मोहसिन बशीर, अनस चीमा और अयान राजा, ये हमारे साथ है. बहुत शुक्रिया जी साथ निभाने के लिए. अनस जो है वो हमें स्पेन से सुन रहे, कहते हैं जब उदास होता हूं तो दुरूद पढ़ लेता हूं या फिर कभी पोइट्री की बुक्स पढ़ लेता हूं. बहुत शुक्रिया आपने पार्टिसिपेट किया है अनस, और बहुत अच्छा करते हैं, ये बड़ा जरूरी है. कभी ऐसा होता है कि हमारे रूह जो है वो बेचैन होती है, तो उसमें हमें उदासी फील हो रही होती है और हमें कोई रीज़न नहीं पता होता, तो फिर अल्लाह का जिक्र कर लें या दुरूद पाक पढ़ लें, ये बहुत जो है ना वो ज़बरदस्त चीज़ हो जाती है, वो बड़ा सुकून मिल जाता है फिर इस तरह. आयशा हैं जी, आयशा हमें मुजफ्फराबाद से सुन रही हैं और कहती हैं कि मैं तो वैसे ही आज उदास थी, मैंने कहा रेडियो लगा के सुनती हूँ तो शायद मुझे थोड़ा सा फर्क फील हो पर कहती है इत्तेफाक से यहाँ पर भी उदासी का ही पूछा जा रहा है, और वो उदासी के लिए वो भी रेडियो ही लगा रही हैं, या वो इसी तरह कोई स्केप उन्होंने कहा कि चले मूड चेंज हो जाए, थोड़ा सा मूड फ्रेश हो जाए. पर देखिए जी, हम भी यहाँ पे उदासी की बातें कर रहे हैं और बहुत सारी उदासी की बातें कर रहे हैं जी. कॉल करेंगे 0533-728-505 पर और मुझे बताएंगे आप मेरे साथ साथ हैं. और ओके ग्रेट, वी हैव अ कॉल, जल्दी से शामिल कर लेते हैं. हेलो, अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम जी, कौन कहाँ से? हाँ जी, उदास बारी बात कर रहा हूँ. उदास बारी, आज हम आपका दिन मना रहे हैं. मुझे खराज तहसीन पहुँचाया जा रहा है. हाँ जी, आपको खराज तहसीन दे रहे हैं. हाँ जी, हमने कहा आप उदास होते हैं, आज हम सबसे पूछ रहे हैं कि जब उदास होते हैं तो क्या करते हैं. आप बताएं जी, आप क्या करते हैं? वो तो आप नाम लगा लिया ना, आपने अपने साथ उदास रहते थे, तो आपने कहा कि फिर नहीं, अब 50% उदासी कम हो गई है, तो जो 50% उदासी आती है तो फिर क्या करते हैं? तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ
कोई गाना लिख लेते हैं या दुखी दुखी शेर लिखता हूँ। अच्छा दुखी शेर लिखते हैं, पढ़ते नहीं है? हाँ? लिखते हैं, लिखता हूँ पढ़ने के लिए लिखता हूँ ना। क्या अच्छा, अच्छा। लिख लेते हैं, दूसरों को सुनाने के लिए लिखते हैं ना। कौन पढ़ता है पोइट्री, खुद ही पढ़ लेते हैं, खुद ही पढ़ पढ़ के खुश होते रहते हैं। ये भी जबरदस्त है, ये अच्छा आइडिया। वैसे खुद ही लिखा, खुद ही पढ़ा और खुद ही रिकॉर्ड भी कर लिया, बाद में खुद ही सुन लिया। चले जी, काम ही खत्म। अच्छा अच्छा, चले ये भी अच्छा है। थैंक यू सो मच उदास बारी, आपने कॉल किया। लाला मूसा से आप सुन रहे हैं। थैंक यू, आपने कल गाना चला दिया, मैंने सुना था कल गाना। चले जी, शुक्र है जी, दो दफा चलाने पे कोई एक दफा आपने सुनी ली है। ओके जी, मेहरबानी। और इसके अलावा रेडियो वाल की पूरी टीम का सलाम, आपको सलाम। बहुत शुक्रिया जी, वालेकुम सलाम। बाकी भूल गए। चले जी, बहुत शुक्रिया जी, आपने कॉल की। अल्लाह हाफिज। और जनाब, आप भी शो का हिस्सा बनेंगे, साथ देंगे मेरा, मुझे बताएंगे आप मेरे साथ साथ हैं, कौन किन कहाँ कहाँ से कैसे कैसे मुझे सुन रहा है। ओके, वी हैव अ कॉल, शामिल कर लेते हैं। हेलो हेलो, चले, मेरा ख्याल है उन्हें यकीन नहीं आ रहा कि मैंने उनकी कॉल रिसीव कर ली है, जिसके बायस कोई बात नहीं हो पा रही है। एनीवे, अच्छा जी, अब जहां पे हम ये बात करें कि ग्रैमी अवार्ड्स की हम बात करें, इसी तरह बहुत सारे इस तरह के फंक्शंस हैं, इस तरह के इवेंट्स हैं जो बहुत डिले हुए, कॉन्सर्ट्स थे वो बहुत डिले हुए, और फिर जो चीज डिले नहीं हुई वो ये थे कि ये जो जो रैलियां निकली और जिस तरह से वो हुए ना, इन्होंने कहा कि चले जी हम मार्च करेंगे। अब तो खैर मार्च को भी मार्च तक डिले कर दिया गया है, और इंतखाबात के बाद फिर कहा है कि जी अब मार्च तक, मार्च जो है वो डिलेड है। कॉल करेंगे जी 0533-728-505 पर, और जब आप कॉल करें तो कोशिश ये किया कीजिए कि रेडियो की आवाज कम कर दें या थोड़ा सा दूर करके रेडियो रखें, ताकि उसकी गूंज हमें ही वापस सुनाई ना दे, फिर बहुत डिस्टॉर्शन होती है और आवाज जो है वो ठीक से समझ में नहीं आती। अच्छा जी, वी हैव अ कॉल, शामिल कर लेते हैं। लेट्स सी। हेलो हेलो, वालेकुम अस्सलाम। कौन कहाँ से? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, कौन कहाँ से? कैसी हैं प्यारी आपकी जान? ओहो हो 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 हो, ये तो खदीजा लग रही है। अच्छा जी, खदीजा कैसी हैं, कहाँ हैं? अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप सुनाएं कैसी हैं? मैं ठीक हूँ अल्लाह का शुक्र है। खदीजा किधर होती हैं आजकल? मैं तो अपने घर पे ही होती हूँ। आप किधर चली गई हैं? मैं तो कहीं नहीं गई, मैं तो इधर आके थक गई हूँ। अब तो हम यही कह रहे थे, हमने कहा खदीजा जो है, हम उदास की बात कर रहे हैं तो उदासी की बात कर रहे हैं, तो मैंने कहा खदीजा जो है ना वो नहीं उदास होती, और उन्होंने जो है वो कॉल वॉल नहीं की कोई। नहीं, हम तो उदास होने वाले। अच्छा नहीं उदास हो रहे, तो फिर अगर उदास हो जाती है तो क्या करती हैं? जब मैं उदास होती हूँ तो मैं क्या करती हूँ? अभी जब मैं ज्यादा उदास होती हूँ तो मैं थोड़ी देर रोती हूँ। अच्छा, के बाद इतनी फ्रेश हो जाती हूँ। अच्छा, रोती हैं मतलब, ये ठीक है, ये जरा डिफरेंट सा जवाब था। ये अच्छा लगा मुझे। जब बंदा रो लेते हैं ना तो बंदा फिर बड़ा फ्रेश हो जाता है। अच्छा अच्छा, अच्छा सोने के बाद जब मैं उठती हूँ ना, तो तब तक आधी बातें मुझे भूल चुकी होती हैं, तो जो याद रहती हूँ तो मैं फिर इग्नोर कर देती हूँ। अच्छा अच्छा, ये भी अच्छा, चले जो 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 याद रहती है उन्हें इग्नोर कर देती हैं, ये बहुत बेहतरीन हो गया। खदीजा, अब ब्रेक का भी टाइम है, आपने मुझे, कल भी शो है, कल भी इंशाल्लाह फिर आपसे करते हैं बात, ठीक है जी? शो सुनती रहें, बहुत शुक्रिया। ओके जी, अल्लाह हाफिज़। खदीजा दीजिए हमारे साथ, और वी हैव अ कमर्शियल ब्रेक, अजान के टाइम, अजान को भी शो में शामिल करते हैं, वापस आएंगे, जाना नहीं है आपने कहीं। 4 बजे तक आपका मेरा साथ यूं बना रहने वाला है। मैं हूं महा मलिक, आप सुन रहे हैं आफ्टरनून स्पेशल ओनली ऑन रेडियो आवाज़। मलिक, आप सुन रहे हैं आफ्टरनून स्पेशल विद महा मलिक ओनली ऑन रेडियो आवाज़। और अब तो खैर शाम होने वाली है, ये शाम और तेरा नाम।
नहीं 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 उदासी की तरफ अब नहीं जाना. आज हम आपसे पूछ रहे थे कि अगर आप उदास होते हैं तो आप अपनी उदासी को किस तरह से दूर करते हैं, जिसके लिए सबसे मजे का जवाब था खदीजा का कि मैं रो लेती हूँ और रोने से जो है वो बहुत ही फ्रेश हो जाती हूँ और फिर रो लो या सो लो, इस तरह से जो है वो उदासी आपकी दूर हो जाती है. थैंक यू सो मच जिन्होंने पार्टिसिपेट किया है, थैंक यू सो मच आपने कॉल्स की, मैसेजेस किए और हमारा साथ निभाया. कल भी आपका मेरा साथ रहने वाला है 2 से 4 आफ्टरनून स्पेशल में. एक मजे की न्यूज आई मेरे सामने, न्यूज इट वाज मोर ऑफ अ हाईलाइट, ये मजे की चीज थी कि कराची की इतनी ट्रैफिक वाली सड़क पे एक शुतुरमुर्ग जो है वो भागता हुआ जो है ना रिकॉर्ड हुआ है और उसकी वीडियो जो है वो वायरल हो गई. और वो किस तरह से जा रहा है कि कभी किसी बाइक के आगे आ रहा है, कभी किसी रिक्शे के आगे आ रहा है, कभी किसी गाड़ी के आगे आ रहा है और फुल स्पीड में पता नहीं कहाँ जो है वो शुतुरमुर्ग भागता हुआ जा रहा है. पर यह वीडियो जो है वायरल होगी, हर बंदा जो है इस वायरल कर दिया, इस वीडियो को शेयर कर रहा है और इसमें देखा जा सकता है कि शुतुरमुर्ग जो है कराची की सड़कों पे भागता फिर रहा है. ये मजे की न्यूज थी वैसे कि चलें, वैसे तो ट्रैफिक कम नहीं है पर जहां पर अब लॉकडाउन की सिचुएशन है और नहीं लोग निकल रहे तो वहां शुतुरमुर्ग ने कहा कि चलें मैं निकल के दिखाता हूँ मैं तो सेफ हूँ ना. हाय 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 हाय, मेरे विच मेरा कुछ भी नहीं, जिंद तेरे ही नावे लाई होई है, इसी मजेदार से ट्रैक के साथ आप देंगे मुझे इजाजत. दिस इज महा मलिक साइनिंग आउट फ्रॉम आवाज स्टूडियोज, लाइव स्टूडियोज से मैं साइन आउट कर रही हूँ. इंशाल्लाह कल होती है मुलाकात आपसे. 2 से 4 आपका मेरा साथ आफ्टरनून स्पेशल में रहेगा. अपना बहुत ख्याल रखेंगे, अपने प्यारों का ख्याल रखेंगे और अपने माँ बाप को ज्यादा से ज्यादा वक्त देंगे. हमें रखेंगे दुआ में याद और रेडियो आवाज को सुनते रहेंगे. अल्लाह हाफिज. ना करी तेरा जाना सीने तीर वांगू वजदा, तेरा जाना सीने तीर वांगू वजदा, महले विचों कुछ ना करी तैनू थकिया बिना नहीं दिल रज करी. सच्चा वसदा तेरे नैना विच, रब सच्चा वसदा.